व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक माय अदर ब्लॉग। तो गाइस ये रही अपनी टीवीएस इंटॉर्क और इसमें आज मॉडिफिकेशन होने वाली है एयर फिल्टर। पहले तो गाइस आप जो इसकी इंटॉर्क की रियल एग्जॉस्ट की साउंड है पहले वो सुनिए। तो गाइस ये रही इसकी रियल एग्जॉस्ट की साउंड और अब हम इसमें लगाने वाले हैं एयर फिल्टर। तो गाइस देखते हैं इसकी साउंड और कैसे चेंज होती है। गैस वीडियो में बने रहना, तो चलो जल्दी से फटाफट इसमें लगाते हैं। तो गैस पहले हमें जो ये पेज दिख रही है खोल लेना है। तो गैस ये रहा इसका इंटोर का रियल एयर फिल्टर। तो आप देख सकते हो कितना बड़ा। और ये जो हम इसमें लगाने वाले हैं एयर फिल्टर, ये इस कंपनी का एयर फिल्टर है। तो चलो इसमें लगाते हैं फटाफट। तो गैस अब इसकी आप साउंड सुनिए, इसकी साउंड कैसे आती है एयर फिल्टर की। गाइस आप कमेंट करके बताना इसकी एयर फिल्टर की साउंड कैसी थी। अदरवाइज गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।